अरे दोस्तों, क्या हाल है, कैसे हैं। मैं हूं डॉक्टर ज़हूरुल इस्लाम शाहिद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल होम्योपैथी एंड हेल्थ। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हिकॉप या हिचकी आना क्या है, इसकी वजूहात क्या क्या हैं और इसका इलाज क्या है। चलें शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, हिचकी दर हकीकत एक अलामत है जो कई एक अमराज में बतौर पेचीदगी के पैदा हो जाती है। बाज़ हालात में ये ख़तरनाक अलामत हुआ करती है। प्यारे दोस्तों, डायाफ्राम सीना और शिकम का दरमियानी पर्दा है। ये एक उजलाती और गशाई पर्दा है जो सीना और शिकम के दरमियान आड़े तौर पर वाक़या होता है और आलाते तनफ़ुस को आलाते ग़िज़ा से जुदा करता है। यानी दिल और फेफड़े इसके ऊपर होते हैं और जिगरो मैदा वगैरह उसके नीचे होते हैं। जब डायाफ्राम में तशन्नुज होकर सिकुड़ता है तो हिचकी आती है। ये मर्ज़ अमूमन मैदा के फतूर से पैदा हो जाता है और बाज़ औक़ात शिकम के दीगर अमराज के बायस भी। प्यारे दोस्तों, बच्चों को ज़्यादा खाना खा जाने या इनके मैदा में दूध के ज़्यादा फट जाने और अफारा वगैरह हो जाने से हिचकी आने लगती है। लेकिन नौजवानों और बूढ़ों को बवजह बदहज़मी ये शिकायत हो जाया करती है। जिगर के फेल में सुस्ती और कलेजा जलना वगैरह इसके असबाब हुआ करते हैं। प्यारे दोस्तों, हिकमत और दुनाई इसी को कहते हैं कि मर्ज़ की असर वजह जानकर इसकी दवाई दी जाए। प्यारे दोस्तों, मैंने एक लंबा अरसा से होम्योपैथिक अद्वियात से इसका बहुत बेहतरीन इलाज किया है और हर दफ़ा हर मरीज़ को फ़ायदा हुआ है। प्यारे दोस्तों, हिचकी के इलाज के लिए मैं एक लंबे अरसे से 3 होम्योपैथिक अद्वियात इस्तेमाल करता जा रहा हूं और इसी से हमेशा फ़ायदा होता है। हिचकी के इलाज के हवाले से सबसे पहले नंबर पर जो दवाई आती है उसका नाम है जिनसिंग। प्यारे दोस्तों, जिनसिंग क्यू ताकत में 10-10 कतरे हर आधे घंटे के वक्फे से हिचकी वाले पेशेंट को पिलाने से उसको फ़ौरन आराम आ जाता है। अगर जिनसिंग नाकाम हो जाए और मरीज़ को इससे आराम ना आए तो फिर इसके बाद नक्स व मिका इस्तेमाल करनी चाहिए। 30 ताकत में इसके 5-5 कतरे हर आधे घंटे बाद आधे कप पानी में डालकर पीने चाहिए। अगर ये भी नाकाम हो जाए तो इसके बाद अग्निशिया की बारी आती है। होम्योपैथिक दवाई अग्निशिया 200 ताकत में हर 15 मिनट के वक्फे के बाद 5 कतरों की एक खुराक पानी में डाल कर दें। अल्लाह के फजल से हर मरीज को इन 3 दवाओं से बहुत जल्द शिफा मिल जाती है। आप इस्तेमाल करके देखें, आपको भी अल्लाह ताला के फजल से शिफा होगी। और अगर आपको शिफा हो जाए तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। प्यारे दोस्तों, हिचकी के हवाले से मैं आपके साथ आखिर में कुछ ज़रूरी हदायत शेयर करूँगा। बसाव का सर्द पानी या बर्फ़ का पानी या स्याह मिर्च को हुक्का में रख कर पीना या नारियल का पानी पीना हिचकी को आराम देता है। जब हिचकी का अर्जा ज़्यादा खाने के बाद पैदा हो तो ग़िज़ा को बाकायदा करने से आराम हो जाता है। खफीफ किस्म की हिचकी में एक लंबी सांस भरकर 1-2 मिनट तक दम बंद रखने से आराम हो जाया करता है। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ऐसा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप इस तरह की और मज़ीद वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल बटन भी दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।